वीडियो डेस्क टैलेंट उम्र का मोहताज नहीं और हिंदुस्तान में ऐसे लोगों की कमी भी नहीं। इन उम्रदराज महिला का वीडियो खासा वायरल हो रहा है क्योंकि इनकी आवाज उम्र से बिल्कुल मेल नहीं खाती। आप सुनेंगे तो मानेंगे कि ये वृद्धा शास्त्रीय संगीत में पारंगत है और इन्हें सुर, लय और ताल का बखूबी ज्ञान भी है। हालांकि ये कौन है इसकी जानकारी नहीं मिल पाई है, लेकिन अगर आपको पता चले तो कमेंट बॉक्स में हमें भी बताइएगा। देखिए वीडियो।